क्या सच में हम किसी भी कार के साइलेंसर में इस लिक्विड को लगाते हैं तो कार के साइलेंसर से आग निकलने लगेगी? लेकिन इस लड़के को इस वीडियो पर जरा सा भी विश्वास नहीं होता है, तो ये भी इस लिक्विड को अमेज़न से ऑर्डर करके मंगा लेता है और इसे अनबॉक्स कर लेता है। फिर सबसे पहले तो हाथ में ग्लव्स पहनकर उस लिक्विड को अपनी गाड़ी के साइलेंसर में लगा देता है। क्या सच में इसकी कार के साइलेंसर में से भी आग निकलेगी या नहीं? लेकिन इसे देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीजें हो, पानी या शराब, तो आप किसको पीना पसंद करोगे? पानी को पसंद करने वाली वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और जैसे ही आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर पर क्लिक करके व्हाट्सएप पर क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा अमेजिंग मैजिक होगा, और अगर एक बार में ना हो तो दोबारा से ट्राई करके देखो, पक्का हो जाएगा। और जैसे ही इसने अपनी कार को स्टार्ट किया, लेकिन इसमें तो सच में से